बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सय्यदना करीमुन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर ज़फ़र हमीद मलिक। आज आपको इलाज बताऊँगा उन पेशेंट्स के लिए जिनका नाक अक्सर बंद रहता है, गले में रेशा, बलगम या केरा महसूस होता है। आप इस रेशे को कोई भी नाम दे दें, गले में आपको ऐसा लगेगा जैसे केरा गिर रहा है, बलगम फंसा हुआ महसूस होता है और सांस लेने में दिक्कत महसूस होती है। इसके लिए किसी भी होम्योपैथिक स्टोर से आप 2 मेडिसिन ले लें। दोनों आपको टैबलेट फॉर्म में मिलेंगी। ये च्यूएबल टैबलेट्स हैं, आप इनको बग़ैर पानी के आसानी से यूज़ कर सकते हैं। एक है काली सल्फ 6x की पोटेंसी में और दूसरी है नेट्रम सल्फ, ये भी 6x की पोटेंसी में। इसको मैं यहाँ मेंशन भी कर दूँगा। आप इन दोनों को किसी भी होम्योपैथिक स्टोर से ले लें। दोनों में से दो टैबलेट्स काली सल्फ में से, 2 टैबलेट्स नेट्रम सल्फ में से, 4 टैबलेट्स की एक डोज बनेगी। इसको सुबह दोपहर शाम खाना खाने से पहले यूज़ करें। इंशाल्लाह ताला इसको कम से कम आप 2 माह यूज़ करें, इंशाल्लाह ताला बेहतरी आ जाएगी। ऐसी वीडियोस देखने के लिए मुझे फॉलो कर लें। इस वीडियो को एज ए सदका जारिया अपने दोस्त अहबाब से शेयर कर दें, हो सकता है किसी का भला हो जाए। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।